नेक्स्ट रैपिड आया। हेलो, नेक्स्ट रैपिड है कैच फ्लो, लास्ट रैपिड, मतलब 3 का लास्ट है, अभी आगे तो है। चलो फॉरवर्ड गाइस, पास। Forward guys, forward. Forward, forward, pass. Stop, stop, stop. चलो बैकवर्ड, बैकवर्ड, थोड़ा बैकवर्ड। स्टॉप, स्टॉप, स्टॉप। ये लो पीछे देखेंगे, सबके सब चिल्लाओ। अब चिल्ला सकते हो।